حاضر تو خبرن ہوں تفصیل جاننے برو آخ نظر چن خاص خاص خبرن پہ مرکزی سرکار تو احجاج زمیندار درمیان ایک وری پتہ سمجھوتہ سرکار طرف منگ پور کرنے کی یقین زمینداروں طرف احجاج ختم کرنے کا اعلان جمس مز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف کنوینشن ساز مرکزی سرکار طرف لوکن ست کرنا آمت وعدت سوچ ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی نفر ہیت جنتر منترس پہ احجاج کرن محض اک ڈراما وقت نزاکت وچت بیان دن محبوبہ مفتی ہند عادت الطاف بخاری The Pearls Cambridge Alliance Paripura Srinagar, most trusted coaching center of Kashmir, offers comprehensive coaching for 8th, 9th, 10th all subjects, 11th, 12th medical, non-medical, arts, commerce all subjects. Also offers coaching for entrance exams, NEET, IIT, JEE, BLLB, CLAT, AMU, JMI, JNU, CU, KU. For further details, do contact the Pearls Cambridge Alliance Paripura Srinagar. Call on 9469-888-777. Pearls Cambridge Alliance, creating front runners of tomorrow. Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar announces coaching for 8th, 9th, 10th all subjects, 11th, 12th arts and commerce. Also entrance coaching for LLB, AMU, DU, JMI, KU, CU and more. For admissions visit Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar, call on 9622-888-333, 9469-888-333. ناظرین پیش خبرن ہن تفصیل ہیلی کاپٹر حادثس مز فوت سپدن لوکن ہندس یادس مز یت آز ملک چن کئیہن ریاستن مز تعزیتی مجلسن ہن سانس کرنا آو یت دوران فوت سپد متن لوکن خراج پیش کرنا آو تت چ راج بھون سری نگرس مز تہ آز تقریب ہن سانس کرنا آمت یت مز ایل جی منوج سنہا تہ انتظامی کیو دویمو افسرو شرکت کر ات موقع پہ یت فوت سپد متن لوکن زبردست الفاظن مز خراج پیش کرنا آو تت چ بپن راوت سنز فوجی تہ سماجی خدمات تہ ات موقع پہ گشن آمت پتمہ اک وری پہ یت زمیندار تو مرکزی سرکار زمیندار مرکزی سرکار خلاف احجاج کران تت احجاج زمیندار تو مرکزی سرکار درمیان سمجھوت سپدمت یم پت زمیندار تنظیموں طرف مشترک پہ پریس کانفرنس ہن سانس کرنا آو یت دوران ون آو کہ دسمبر پہ ان تمام احجاجی مورچہ خالی کرنے یل زن زمیندار لیڈرو طرف ون آو یود مرکزی سرکار طرف وعدہ پور کرنس مز کانت کوتائی ورتن آئی تیل یہ دوبارہ احجاجی پروگرام تشکیل دن من کرتا نہیں پریوار چھوڑ کے ٹھیک ہے لیکن سمجھوتے کے آدھار پہ جانا پڑے گا یہ اتنا بڑا پریوار کہاں ملے گا یہ تو 300 سال بعد میں ملا تھا ये हमारे पूर्वजों को मिला होगा किताबों में दर्ज है कि ये इकट्ठा 300 साल बाद में हुआ ये है कि ये टूटा ना अपना नातेदारी में रिश्तेदारी में ये संबंध हमारे सबके बने रहे पंजाब हरियाणा जो गुरुद्वारे हैं जो लंगर भंडारे चलाए जो एक विश्वास आपस में हुआ 300 साल बाद में खोया हुआ परिवार मिला तो लड़ाई तो कमती बत्ती होती रहती है लड़ाई में हार जीत होती रहती है कुनबा इकट्ठा होगा या बड़ी चीज है अगली रणनीति भी बना लेंगे कुनबा इकट्ठा फिर बना लेंगे क्या दिक्कत है फिर घर वापसी का ऐलान है 11 तारीख से जाने शुरू होंगे लोग और कल एक दुखद घटना है उनका अंतिम संस्कार जो हमारे शहीद हुए हैं जो जवान है उसके साथ में देश के दुख की घड़ी में हम देश के साथ में खड़े हुए हैं जवानों के साथ में खड़े हुए हैं और परसों के बाद में अपना लोग अपने ढोल वोल लेकर अपने गांव की तरफ जुमिस में आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ कन्वेंशन सांस करना आमत यथ मज पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो दो लीडर अलाव वर्कर शिरकत कर आत मौके पर ये वर्कर पर जोर दिन आव जुम सोबस में नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी मजबूत बनाने सवाल गए सुखसान काम करनी इन تت چھ ڈاکٹر فاروق عبداللہ مرکزی سرکار نقطہ چینی کران ووت زدوئے مرکزی سرکار طرف جموں کشیر ہندن لوکن ست کئی وعد کرنا آئی تاہم چھ آز تام کا وعد پور کرنا آمت آپ کو بھی کوئی حق نہیں ہے دوسرے کا حق یہ بھی ہر ایک کو اپنا اپنا حق ہے جو ہی
आप उसको ट्रांसग्रेस करोगे तो वहीं पे आपकी तकलीफ शुरू हो जाएगी। उसे ट्रांसग्रेस मत करो, उसी में रहो और चलो कि दूसरा ये ना माने कि तुम उसकी बुनियादी हक से उसको लाए। भारी क्या कुछ कहते हैं, आज मैंने अखबार पढ़ा कि पारियों को नहीं मिलना चाहिए कुछ, अभी पढ़ा होगा। मैं उनसे पूछना चाहता क्या इनको हक नहीं, इनका भी वही हाल है, वो छोटी जमीन है, वो छोटी सा गाय है, वही भैंस है या गाय है, वही रहने का तरीका हो, वो राजपूत हो, वो मुसलमान हो, वो हिंदू हो, वो शेड्यूल कास्ट हो, बराबर वैसे ही रहते, कोई फर्क नहीं। जब तुम्हें मिलकर तुम उठ सकते हो तो ये क्यों नहीं उठ सकते, क्या इनका हक दबाओगे? जहन्नम जाए ऐसी हुकूमत को जो किसी के साथ इंसाफ नहीं कर सकती, जहन्नम जाए। हुकूमतों को इंसाफ करना है, हर तबके से इंसाफ करना है, हर लोगों से इंसाफ करना है जो पसमानदा है। अगर तुमने हिंदुस्तान बनाना है तो हिंदुस्तान एक के लिए नहीं है, हिंदुस्तान सबके लिए है और बराबर है। कॉन्स्टिट्यूशन गारंटीज एवरीबडीज फ्रीडम गारंटीज, इट गारंटीज ह्यूमन राइट्स। उसकी तरफ मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग आए, मुझे मौका मिला आपसे अपने विचार रखने का, मगर इसमें अमल करें, अमल से कुछ होता है और किसी चीज से नहीं होगा। जब तक अमल नहीं होगी तब तक कुछ नहीं। यू हैव टू वर्क ऑन इट, यू हैव टू सैक्रिफाइस योर सेल्फ इफ यू वॉन्ट योर कम्युनिटी टू राइज and to get out of this poverty that you suffer, humiliation that you suffer, exploitation that you suffer, hatred you suffer. You have to fight this hatred, all this discrimination, everything else that puts you down. I am no better than you, we're all the same. Howsoever your religion may be anything, he created me like you, and I don't see any difference. I have never seen any difference. My God has taught me this, that we are all one. We have come, we have to go, and we have to face him. जड़ीबल श्रीनगर आज जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी तरफ कन्वेंशन सांस करना आमुत यम पार्टी सरबरा मोहम्मद अल्ताफ बुखारी तो दोमो लीडरो अलावा वर्करों शिरकत कर अत मौक पे वर्करन पे जोर दिन आव तम ग पार्टी मजीद मजबूत बनान बापत कम कर जरा इबलाग सत कान मोहम्मद अल्ताफ बुखारियन महबूबा मुफ्ती तो पीडीपी पार्टी हज नुकतचीनी कान वोनमुत महबूबा मुफ्ती माहौल वुचित बयानबाजी कान जन तमो वो जंतर मंत्रस पे एजाज कर करने ब्रो पजि महबूबा मुफ्ती तिमन लूकन हुन हिसाब दिन यम बेगुना लूक तिंदिस दौरे इकदारस मज जाम बहक सपन अमूमन मैं महबूबा जी के बयानों पे कभी बोलना नहीं चाहता हूँ। महबूबा जी मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ बयान देती हैं, अब उनके इस बयान को मैं क्या ताबीर करूँ, क्या ये दिल्ली में जो उनके लिए स्टेज सजाया गया था उस हवाले से उनको कहना चाहती थी कि मैं नहीं लड़ना चाहती हूँ, या कश्मीर में जो लोग जम्मू कश्मीर के लोग सफ़र कर रहे हैं उनको तसली देना चाहती थी कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगी। तो अगर पॉलिटिकल लीडर इलेक्शनों से भागेंगे तो उसके तो दो ही मैं ताबीर निकालता हूँ, या वो पॉलिटिक्स छोड़ना चाहते हैं या वो घबरा रहे हैं, वरना जो पॉलिटिक्स करने निकला है उसको तो लोगों के सामने जाना है और लोग ही फैसला करते हैं क्या वो उनके लायक है
नुमाइंदगी करने का या नहीं है, तो वो महबूबा जी को तय करना होगा वो कौन सी सियासत कर रही हैं, कहाँ की सियासत कर रही हैं, किसकी सियासत कर रही हैं। अभी तक तो हम समझ नहीं पाए हैं, ऑनेस्टली मैं समझ नहीं पाया हूँ, लेकिन उनकी अपनी सियासत है। हम खिदमत के लिए निकले हैं, मैं अपनी पार्टी की तरफ से कहूँगा हम खिदमत के लिए निकले हैं, हमें किसी ने कहा नहीं था कि सियासत करो, हम तो खुद निकले के अब भाई हम खिदमत करेंगे। अगर लोगों को पसंद हमारी खिदमत आएगी हम ज़रूर कल इलेक्शन होंगे इलेक्शनों में भी हिस्सा लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, तभी जब पावर होगा हमारे पास तब आप ज़्यादा डिलीवर कर सकेंगे और हम ज़रूर करें, हमें कोई शक नहीं है। जिस वक्त हमारे पास पावर था हमने डिलीवर किया। मेरा मानना यह है कि लोगों को फैसला करना है कि कौन जिम्मेवार है इन हालात के लिए। आज अगर आप मुझे पूछेंगे 1947 से आज तक तजिया करिए, बदकिस्मती की बात है जिन लोगों ने सबसे ज़्यादा जख जम्मू कश्मीर के कॉज को पहुंचाया, चाहे वो 370 के हटाने, आप 47 से आज तक लीजिए, वही लोग मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, वही लोग आज भी 6 लोगों को लेकर जंतर मंतर पे बैठते हैं। क्या जंतर मंतर पे बैठ रहे हो, फिलहाल तो उन कत्लों का जवाब दे दो जिनका आपने अपने दौरों में किया है, उसके बाद हम कहेंगे कि जंतर मंतर में आप बैठने के काबिल हो या नहीं हो। लेकिन ये ड्रामाबाजी एक है, ज़रा मैं तो मानता हूँ यहाँ आप प्रेस के नुमाइंदे, यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, क्या आप वो बयान कैरी कर सकते हो कि जो आवाम आपको कहती है। जब आपको लिबर्टी नहीं है तो जंतर मंतर पर कौन फैसिलिटेट करता है, जंतर मंतर पर तो हमें सब पता है जंतर मंतर वाले ही फैसिलिटेट करते हैं। नाजरीन कशर खबरनाम जारी, ये नमो आख तजारती वक्फ।